बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे भाई और दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज मेरी वीडियो का टॉपिक है दोस्तों, गाड़ी कोई भी हो सकती है। तो अगर आपकी गाड़ी अचानक से सल्फ़ लगाना छोड़ दे तो किस चीज़ में प्रॉब्लम होगा। ये देखें, पहले गाड़ी सही सल्फ़ लगा रही थी, तो अचानक से कमज़ोर सल्फ़ लगाना शुरू कर दे। तो आज मेरा टॉपिक इस पर है, तो वीडियो को अंत तक देखना ताकि मेरे दोस्तों को सही समझ आ जाए। और जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ बेल के बटन को जरूर एंटर करना ताकि नई आने वाली वीडियो का अपडेट आपको आसानी से मिलती रहे। अचानक से गाड़ी की सल्फ़ जो है कमज़ोर लगा रही थी, तो सबसे पहले हमने इसका चेक किया जी। इसका ये देखें, टर्मिनल के ऊपर बहुत ज़्यादा कार्बन था, अभी तो इसका क्लीन किया है। करने के बाद और दूसरा काम आपने क्या करना है, बैटरी को नीचे उतारते हैं जी। नीचे उतारने के बाद आपने क्या करना है जी, इसके ढक्कन खोलने हैं जी, एक एक के इसका पानी चेक करना है। ये अगर मैं आपको दिखा सकूं तो ये देखें, इसमें पानी बिल्कुल नहीं है। सही सल्फ़ लगाने के बाद अगर कमज़ोर कर दे सल्फ़ तो आप समझ जाएंगे इसकी बैटरी का पानी ख़त्म है। ये देखें, इसमें पानी का एक कतरा भी मौजूद नहीं है। तो जब भी आपने पानी इसमें डालना है, तो पानी कौन सा डालना है जी, तेज़ाब वाला पानी डालना है। आपने सादा पानी नहीं डालना। आपने जब भी डालना हुआ तो इसका तेज़ाब वाला आपने पानी डालना है। सादा डालेंगे तो आपकी बैटरी के सेल कमज़ोर हो जाएंगे। ग्रेविटी वाला पानी आपने डालना है। इसको अभी आपने पानी डाल दिया। डालने के बाद अब आपने क्या करना है, गाड़ी के साथ ही इसकी चार्जिंग करनी है। गाड़ी की बैटरी का पानी पूरा कर दिया है, उसके नट वगैरह लगाने के बाद इसका जब बैटरी आपने गाड़ी में रखनी है, इसके साथ ही जब आप गाड़ी से हल्की से चलाएंगे तो इसकी चार्जिंग दोबारा आ जाएगी। अगर फिर भी आपकी सल्फ़ कमज़ोर लगाती है तो आपकी बैटरी डेड हो गई है, क्योंकि पानी ना होने की वजह से जो है बैटरी डेड हो गई है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है, इसको लाइक करें, शेयर करें ताकि मेरे और दोस्तों को भी इस चीज़ का फ़ायदा हो। इस तरह अच्छी मैं वीडियो आपकी खिदमत में पेश करता रहूँगा। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखना जी, दुआओं में ज़रूर याद रखना जी। अगली वीडियो तक मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।